है भाई जब चींटी काटती है तो असली दर्द किस चीज से होता है मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप चींटी देखे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। जब चींटी काटती है तो वह अपने छोटे छोटे पंजों से आपकी त्वचा को पकड़ती है, लेकिन असली दर्द इन पंजों से नहीं होता। चींटी तो बस इन्हें पकड़ने के लिए इस्तेमाल करती है। इसके बाद वो अपना शरीर ऊपर की ओर मोड़ती है और डंक से मारती है, क्योंकि वो आपको बहुत अच्छे से पकड़े रहती है, इसलिए एक ही जगह पर कई बार डंक मार सकती है। हर डंक के साथ वो थोड़ा थोड़ा जहर आपके शरीर में छोड़ती है, जिससे जलन और तेज चुभन वाला